हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अवर चैनल। मैं आज आप सबको मैं फ्रिज ऑर्गेनाइज कैसे करना और वेजिटेबल्स बहुत दिन तक कैसे फ्रेश रहना वो थोड़े मेरे पास टिप्स है, वो आप सबको मैं बताने वाली हूँ। ओके, लेट्स स्टार्ट। देखिए फ्रेंड्स, मेरे फ्रिज की हालत कैसी है कि अब ये सब स्पाइसेस, लेफ्ट ओवर पिकल्स, ये सब है। अब मैं ये वेजिटेबल्स को ज़्यादा दिन कैसे फ्रेश रहते मैं वो आप सबको मैं दिखाने वाली हूँ। और मेरा फ्रिज कैसा मैं चीज़ों को मेरा छोटा फ्रिज में कैसा नीट से रखती हूँ वो सब मैं आप सबको दिखाने वाली। देखिए फ्रेंड्स, अब पहले लेडीज फिंगर ली भिंडी, इसे मैं पहले वॉश कर ली विनेगर वाटर में वॉश करके, फिर नॉर्मल वाटर में वॉश करके मैं इसे थोड़ा ड्राई करी तो इसके ऊपर ये मॉइस्चर नहीं सकता, थोड़ा ड्राई कर ले। अब हम ये भिंडी को आपका पसंद ये कौन सा शेप होना बोल तो वो शेप में आप कट कर लीजिए। देखिए, अब मैं ये भिंडी को मैं ये शेप में मैं कट करके बाजू रख ली। नेक्स्ट मेरे पास करेला है, इसको भी मैं ये पील काट के अब कौन सा आपको पसंद कौन सा शेप होना हो तो वो शेप में कट कर ली। देखिए, अब मैं करेले को भी ऐसा पील करे मैं अब इसे कट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं ये पुदीना मिंट लीव्स को भी मैं सब नीट करके ऐसा करती हूँ। मैं आप सबको एक छोटा सा टिप भी बोलती हूँ, आपके पास टाइम नहीं तो ये सब करना। ऐसा का एक हटाना तुम्हारे पास होल्स का, इसमें ऐसे रखो, ऐसा करो स्लो से। देखिए लीव्स आ गए सब। मैं वेजिटेबल्स को सब भी मैं ऐसा कट कर ली एंड टमाटोस को भी ऐसा नाइफ से ऐसा कट कर ली। सब मैं सब वेजिटेबल्स कट कर लेना। मैं जिपलॉक कवर बैग्स लिए, उसमें एक टिश्यू में ऐसे नीचे डाल दूँ। इसमें अब ये वेजिटेबल्स को मैं इसमें डाल दूँ। मैं टिश्यू पेपर नीचे गाय को डाली देता हूँ, क्या तो भी थोड़ा मॉइस्चर क्या तो भी ही तो ऑब्जर्व कर लेता, उसका वास्ते मैं नीचे डाल दी वो। देखिए, अब ऐसे करके इसमें एयर नहीं है ना, ऐसा अच्छा से प्रेस करके हमें इसे इधर लॉक करना है। सब वेजिटेबल्स को ऐसा ही रखना। मैं ऐसा वेजिटेबल को सब भी जिपलॉक कवर में डाल के ये वेजिटेबल बॉक्स में रखती हूँ। ये इजी से भी आप काट लीजिए। आप वर्किंग वुमेन थी तो अच्छा इजी से तुम्हें कुक करी जाए से तभी तो ले ही तो
ये फ्रेश भी रहते हैं 1 वीक तक का, और प्लेस भी अच्छा सेव होता। ये लीफी वेजिटेबल्स मैं ऐसा रखती हूँ इधर, इसी रहने के लिए। देखिए फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स, मैं फ्रिज के ऊपर से दिखाती हूँ। देखिए मैं इधर ड्राई फ्रूट्स रखी हूँ, इधर सब मेरे, और इधर एग्स रखी हूँ और टिश्यू पेपर। ओपन करते ही स्टार्टिंग में इधर थोड़े लेफ्ट ओवर थोड़े बच गए रहते हैं ना वेजिटेबल्स, वैसा इधर ये बॉक्स में रखती हूँ। इधर आके चीज़, पनीर, बटर इधर वो रखती हूँ, और इधर आके मिल्क, दही, ये कोकोनट मिल्क, ये सब इधर रखी, और नीचे आके सब सॉसेस, सोया सॉस, चिली सॉस, पिज़्ज़ा सॉस, ये सब इधर रखी, और इधर आके वेजिटेबल बॉक्स मेरा। देखिए मैं ऐसा ऑर्गेनाइज करिए सब कट करके जिपलॉक बैग्स में ऐसा वैसा रखिए। इधर मिर्ची, टमाटर्स, कैरेट्स ऐसा सब कट करके रखिए। इधर आके लीफी वेजिटेबल्स रखिए ऐसा। ये साइड का के फ्रूट्स रखिए थोड़े। इसके ऊपर आके मैं ड्राई मसाला पाउडर्स रखी मैं इधर सब, ऐसा मैं इंडिया से ला ली। और इधर मैं ब्रेड पैकेट्स, पाव भाजी ये सब रखी। इधर आके थोड़े भुट्टास, कोकोनट, ये ग्राउंडनट पाउडर्स, थोड़े पिकल्स का लेके बॉक्स में रख ली मैं। थोड़े ये इधर आके मैं लेफ्ट ओवर कर रही सब रखती हूँ। और इधर आके ये फ्रोज़न पिज़्ज़ा है, फ्रोज़न पिज़्ज़ा का बेस, ये मैदे का नहीं बीट का, बहुत अच्छा है टेस्ट। और चिकन इधर रखती मैं। ओके फ्रेंड्स, यहीं पर हमारा वीडियो हमें एंड करते। ये मेरा आज का ये छोटा सा फ्रिज ऑर्गेनाइज वीडियो, और वेजिटेबल कैसा फ्रेश रखते हैं वो सब आपको ये मैं दिखाई। आप सब भी ट्राई करो। ये वेजिटेबल्स एक 1 वीक तक फ्रेश रहते हैं। आप वर्किंग वुमेन हो और किड्स हो, ये वेजिटेबल्स कटिंग ये सब ऐसा रखना आप सबको थोड़ा सा यूज़ आता, इसलिए मैं ये वीडियो आप सबको मैं शेयर करी। मेरा वीडियो आप सबको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू अवर चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।